सो हे गाइस, वेलकम बैक माय न्यू वीडियो। आज का वीडियो होने वाला है NS 125cc, NS 160cc, NS 200cc का साउंड डिफरेंस बिटवीन। तो देखते हैं किसका साउंड किस तरह से सुनाई देता है। तो लेट्स ट्राई। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पे आ रहा है NS 125। तो देखो ये अलग वीडियो। तो ये रहा हमारा सेकेंड वीडियो। तो गाइस NS 160, तो इसका हम साउंड सुनते हैं। तो हमारा लास्ट पे आता है NS 200। तो भाई इसका हम साउंड सुनते हैं, तो उसके बाद हम डिफरेंस लास्ट में बताएंगे। सो गाइस, भाई तीनों बाइक का आवाज़ सुन के भाई मज़ा ही आ गया। तो गाइस इसका डिफरेंस मैं बताता हूँ। तो भाई लोग NS 125 भाई थोड़ा लाउडनेस थोड़ा कम है। तो भाई उससे ज़्यादा 160 में है, उससे ज़्यादा 200 में है। तो भाई 200 में भाई फाड़ू एकदम बेस है भाई, इसमें देता है मस्त एकदम आवाज़। तो आज का वीडियो भाई NS 200 के ऊपर।